दिल्ली से निकली एक्सप्रेस ट्रेन तेज रफ्तार में थी। मुसाफिर चैन से बैठे थे, तभी 4 आतंकवादी ट्रेन में घुसकर फायरिंग शुरू कर देते हैं और ट्रेन पर कब्जा कर लेते हैं। फिर सरकार को धमकी भेजते हैं, हमारा लीडर छोड़ो नहीं तो हर घंटे एक लाश गिरेगी। सरकार में हड़कंप मच जाता है, डरे हुए लोग रोने लगते हैं, बच्चे बिलख पड़ते हैं। तभी भारतीय सेना का एक जवान जीप लेकर निकलता है और चलती ट्रेन पर छलांग लगाकर अंदर घुस जाता है। जवान को देख आतंकी गोलियां चलाने लगते हैं। जवान बचते हुए निशाना साधकर सभी को ढेर कर देता है, लेकिन इस मुठभेड़ में जवान के कंधे पर गोली लग जाती है, पर किसी ने जवान को